सिरसड़े आवाज नहीं करते, क्योंकि अगर आप एक सिरसड़े की पंख के नीचे की ओर देखें तो आपको एक छोटी सी काली रेखा दिखेगी जो ऊपर और नीचे जाती है। इसे फाइल कहते हैं। करीब से देखने पर इसमें बहुत सारी धारियां होती हैं। इस फाइल को आप एक गायरो, एक लैटिन परकशन वाद्य यंत्र की तरह सोच सकते हैं, जिसमें बहुत सारी धारियां होती हैं। जब सिरसड़े और कैटिडिड्स चिरप करते हैं तो वे एक पंख की फाइल को दूसरे पंख के एक सख्त किनारे पर घिसते हैं। ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए कृपया मेरे चैनल ज्ञानी बाबा को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।